आपने कभी सोचा है कि उर्दू साहित्य में होली का जिक्र कैसे हुआ? कैसे उर्दू के महान शायरों और कवियों ने इस रंगों के त्योहार को अपनी रचनाओं में जगह दी? आज हम आपको बताएंगे कि उर्दू साहित्य में होली की क्या अहमियत है। आदाब, नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नौशीन खान। उर्दू के महान शायर और मीर तकी मीर ने होली पर एक शानदार मसनवी लिखी है। उन्होंने अपनी इस रचना में होली के रंग, उमंग और खुशियों को बेहद खूबसूरती से बयां किया है। आओ साकी बहार फिर आई, होली में कितनी शादियां लाई, और फिर आगे अपनी ही बात पर मोहर लगाते हुए होली को जश्न नौरोज़े हिंद यानी भारत का नया साल बताते हैं। वो लिखते हैं, कुमकुमे भर गुलाल जो मारे, महवशा लाला रुख हुए सारे, ख्वान भर भर अबीर लाते हैं, गुल की पत्ती मिला उड़ाते हैं। जश्न ए नौरोज ए हिंद होली है, राग रंग और बोली ठोली है। होली और बसंत को लेकर उर्दू भाषा में बहुत शायरी हुई है। आगरा के रहने वाले फकीर मौला शायर नज़ीर अकबर आबादी ने होली को जीवन का उत्सव मानते हुए इस पर दर्जनों लंबी नज़में लिखी। उनकी रचना जब फागुन रंग झमकते हो तब देख बहारे होली की को प्रसिद्ध शास्त्रीय गायिका छाया गांगुली ने दुनिया भर में लोकप्रिय कर दिया। नज़ीर अकबर आबादी की कविता में होली सिर्फ एक त्योहार नहीं बल्कि समाज के हर वर्ग की साझी खुशी का जश्न है। उनकी रचनाओं में होली के रंग, मस्ती, उमंग का इतना सुंदर चित्रण मिलता है कि पढ़ने या सुनने वाला खुद को उस माहौल का हिस्सा महसूस करने लगता है। उनकी शायरी में ढोल नगाड़ों की धुन, रंगों की बौछार और हंसी ठिठोली की झलक मिलती है। नज़ीर की होली शायरी की आत्मा ही यही है, बेफिक्री, मस्ती और इंसानियत का जश्न, जो उस दौर के सामाजिक सौहार्द और भाईचारे की अनूठी मिसाल पेश करता है। मिसाल के लिए, या स्वांग कहूँ या रंग कहूँ या हुस्न बताऊँ होली का, सब अबरन तन पर झमक रहा और केसर का माथे टीका। हंस देना हरदम नाज भरा दिखलाना सज धज शोखी का, हर गाली मिसरी कंद भरी, हर एक कदम अटखेली का। दिल शाद किया और मोह लिया ये जीवन पाया होली ने। या फिर जब आई होली रंग भरी, सो नाजो अदा से मटक मटक, और घूंघट के पट खोल दिए वो रूप दिखाया चमक चमक। कुछ मुखड़ा करता दमक दमक, कुछ अबरन करता झलक झलक। जब पाँव रखा खुशवक्ती से तब पायल बाजी झनक झनक। नज़ीर अकबर आबादी की होली नज़मों में आशिक और माशुका की प्यार भरी ठिठोली और नोक झोंक बड़ी खूबसूरती से नजर आती है। वो अपनी एक नज़्म में कृष्ण राधा की छवि का इस्तेमाल करते हैं। घनश्याम इधर से जब आए वह गोरी की कर तैयारी, और आई उधर से रंग लिए खुश होती वह राधा प्यार। जब श्याम ने राधा गोरी के एक भर कर मारी पिचकारी, तब मुख पर छींटे आन पड़ी और भीज गई तन की सारी। डफबाजे राग और रंग हुए होली खेलन की झमखन में, गुलशोर गुलाल और रंग पड़े हुई धूम कदम की छयन में। वली उजलत, जो नज़ीर अकबर आबादी से 2 पीढ़ी पहले गुजरात के सूरत में पैदा हुए थे, उनकी शायरी में भी होली का खूबसूरत जिक्र मिलता है। सहज याद आ गया वो लाल, होली बाज जू दिल में, गुलाली हो गया तन पर मेरे खिरका जो उजला था। उनकी इस रचना में होली का रंगीन माहौल, प्रेम और उमंग की झलक देखने को मिलती है। वहीं लखनऊ के आखिरी नवाब वाजिद अली शाह के दरबार की होली का शानदार जिक्र तमाम जगहों पर सुनने को मिलता है। उत्तराखंड के कुमाऊं में नवाब वाजिद अली शाह की रचनाओं की गूंज सुनाई देती है। कुमाऊं में परंपरागत तरीके से हर होली के बाद जिस गीत के साथ सबको मंगल कामनाएं दिए जाने का रिवाज है, वो इन्हीं नवाब वाजिद अली शाह का लिखा हुआ है। 12 दरी में रंग बनियो हैं, कुंजन बीच मची होली, हो मुबारक मंजरी फूलों भरी, ऐसी होली खेले जनाब ए अली। होली की मस्ती, रंगों की बहार और इंसानी मोहब्बत का जश्न उर्दू साहित्य में भी झलकता है। ये त्योहार सिर्फ रंगों का ही नहीं बल्कि दिलों को जोड़ने का भी है। मीर की मसनवी से लेकर नज़ीर की नज़मों तक हर शायर ने अपने लफ्जों से होली की रौनक को बयां किया है। DNN 24 देश की ऐसी ही खूबसूरत तस्वीरें आपके सामने लाता रहा है जो दिलों को जोड़ती है, क्योंकि ऐसी तस्वीरों से ही बनती हैं कहानियां हिंदुस्तान की।
जो है आपके आसपास, आपके शहर का खास, वो दिखाएगा आपको DNN 24, आपका अपना डिजिटल न्यूज नेटवर्क। तो फिर कीजिए लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो।